ये होम थिएटर आया था हमारे पास रिपेयरिंग के लिए, बट कुछ ये हुआ उसने क्या क्या किया, ये देखिए ये वाला जो इसमें जो है ट्रांसफार्मर को उसने क्या किया, उड़ा दिया। और ये देखिए जो है 2 IC यहाँ पे उड़ा दिया था, बेस वाला जो यहाँ पे ये देख सकते हैं, दोनों हम अभी लगाए हैं। और एक जो है ये 7805 उड़ा दिया, और ये ट्रांसफार्मर उड़ा दिया। गाइस इतना चीज़ उड़ाने के बाद जो है कंप्लीट यहाँ पे रिपेयरिंग हो गया। ये देखिए